हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू रतलामी जायका विद अलमास खान। आज हम हर्बल टी बनाएंगे जो कि कफ, कोल्ड और फ्लू के लिए बहुत ही अच्छी होती है। इसको दिन में 1/4 कप 2 बार लेना चाहिए, जिससे कि हमारा कफ, कोल्ड और फ्लू दूर होता है। तो हमें कमेंट्स में भी बताइए ये आपको हमारी हर्बल टी की रेसिपी कैसी लगी। जो बच्चे घर से दूर रहते हैं उनको ये इसकी रेसिपी आप ज़रूर भेजिए, क्योंकि बच्चों को भी कफ कोल्ड हो जाता है। क्योंकि अभी ये विंटर सीज़न शुरू हो चुका है, तो मौसम चेंज होने की वजह से सबको ही कफ, कोल्ड और फ्लू हो रहा है। तो उसके लिए ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। हर्बल टी बनाने के लिए हमने 1 कप पानी लिया है और इसको पैन हमने गर्म होने के लिए रख दिया था पहले से ही। तो ये पानी की काफ़ी तेज़ आवाज़ आ गई है। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अभी सर्दियां शुरू हो गई हैं और सभी को सर्दी, खांसी, ज़ुकाम हो रहा है, बुखार हो रहा है। तो उसके लिए हमने आज एक हर्बल टी बनाने वाले हैं। तो इसमें हम सबसे पहले डालेंगे एक छोटी सी सिनेमन स्टिक, दालचीनी, और ये 1 टुकड़ा हमने अदरक का लिया हुआ है। तो ये हम अदरक डाल देंगे। इसमें हम डालेंगे ये काली मिर्च, जो कि हमने 5-6 ली हुई हैं। इसको भी हम इसमें डाल देते हैं। और ऐसे ही हमने ये 3 हरी इलायची ली हुई है, ये भी हम इसमें ऐड कर देते हैं। ये हमने 4 लौंग ली है, इसको भी ऐड कर देंगे। ये हमने तुलसी के पत्ते लिए हुए हैं, ये भी हम इसमें डाल देते हैं। और ये हमने ली हुई है फेनल सीड्स, सौंफ, ये हमने 1 टीस्पून ली है। तो ये भी हम इसमें ऐड कर देंगे। ये 1/4 स्पून हमने अजवाइन लिए, ये भी बहुत गर्म होती है और सर्दी, खांसी, फ्लू के लिए बहुत अच्छी होती है। ये हम इसमें ऐड कर देंगे। और इसमें आप या तो ऑरेंज जेस्ट डालिए या लेमन जेस्ट। हमने ये छोटा सा 1 टुकड़ा लेमन का डाल रहे हैं, हमने जेस्ट नहीं निकाला है। और इसमें हम डालेंगे 1 बे लीफ, यानी कि तेज पत्ता। और इसको हम तकरीबन 8 से 10 मिनट तक इसको हम बॉईल करेंगे। हम लोग अक्सर हर्बल टी के पैकेट मार्केट से लेकर आते हैं, लेकिन हम ये जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं ये सारे के सारे हमारे किचन में मिल जाते हैं, जो कि इजीली हम इसको घर में बना सकते हैं और ये बिल्कुल ही फ्रेश बनती है। 7 से 8 मिनट इसको पकते हुए हो गए हैं। और ये हमने 1/4 स्पून थोड़ी सी चाय पत्ती ली है। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो ठीक, नहीं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। तो ये हम थोड़ी सी इसमें ऐड कर देते हैं। एंड में हम इसमें हनी ऐड करेंगे। हनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हैं। ये हम 1 टीस्पून डाल रहे हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये हमारी हर्बल टी कफ एंड कोल्ड और फ्लू के लिए तैयार है। इसको आप दिन में 2 बार 1/4 कप ले सकते हैं, एक साथ इतनी सारी नहीं, क्योंकि ये काफ़ी, जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं वो सब बहुत गर्म हैं। तो दिन में 2 बार 1/4 कप ही लें।